हाय, मैं हूँ सोनाली कर्मकार और मैं हूँ एक छोटी सी कोशिश में बनने की एक कंटेंट क्रिएटर। बोलना तो बहुत कुछ है मगर ये नहीं पता चल रहा है कि मैं स्टार्ट कहाँ से करूँ। खैर छोड़ो, मेन टॉपिक पे आते हैं। तो जैसा कि आपको पता है, आज है 31 दिसंबर, मतलब साल का आखिरी दिन। और हमेशा की तरह हमें लास्ट में रियलाइजेशन होता है कि हमने साल भर आखिर किया क्या। अच्छा काम हो, बुरा काम हो, जो भी, इसको हम लोग हमेशा पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। अगर आप कुछ करने के बारे में सोच रहे हो तो उसको टालो मत, उसको आज ही से, मतलब कि अभी से स्टार्ट करो, बिकॉज कल कभी नहीं आता है। और ये माइंड में रखो कि जो होगा अच्छा होगा।